नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके किचन में ही मौजूद है खर्राटे की अचूक दवा। सोने से पहले ऐसे करें प्रयोग। दोस्तों, मेरे इस चैनल से जुड़ने के लिए व नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, अगर आप खर्राटे लेते हैं तो भले ही आपको कोई परेशानी न हो, मगर आपके आसपास के लोगों को आपके खर्राटों की आवाज से काफी परेशानी हो सकती है। खर्राटों की आवाज आपको पता नहीं चलती क्योंकि आप गहरी नींद में होते हैं। अगर आप खर्राटों की समस्या से परेशान हैं तो घबराइए मत। खर्राटों का आसान इलाज आपके किचन में ही मौजूद है। किचन की इन खास चीजों से आपको खर्राटों से आसानी से मिल सकती है मुक्ति। दोस्तों, जाने क्यों आते हैं खर्राटे। सोते समय गले को पीछे का हिस्सा थोड़ा संकरा हो जाता है। ऐसे में ऑक्सीजन जब संकरी जगह से अंदर जाती है तो आसपास के टिश्यू वाइब्रेट होते हैं और इस वाइब्रेशन से होने वाली आवाज को ही खर्राटे कहते हैं। रात को सोते समय रोगी इतनी तेज आवाज निकालता है कि आपके आसपास सोना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, खर्राटों को दूर करने का घरेलू इलाज। नंबर 1, पीपरमिंट का तेल। खर्राटों का मुख्य कारण नासिक के छिद्रों में आई हुई सूजन है। पुदीने में ऐसे गुण मौजूद होते हैं जो गले और नासा छिद्रों की सूजन को कम करने का काम करते हैं। इससे नाक का रास्ता खुल जाता है और सांस लेना आसान हो जाता है। सोने से पहले पीपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदों को पानी में डालकर उससे गरारे कर ले। इस उपाय को कुछ दिन तक करते रहें, फर्क आपके सामने आएगा। नंबर 2, ऑलिव ऑयल से करें खर्राटे दूर। ऑलिव ऑयल एक बहुत ही कारगर घरेलू उपाय है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सांस तंत्र की प्रतिक्रिया को सुचारू बनाए रखने में मदद करते हैं। साथ ही यह दर्द को कम करने में मदद करता है। एक आधा छोटी चम्मच ऑलिव ऑयल में समान मात्रा में शहद मिलाकर सोने से पहले नियमित रूप से लें। गले में कंपन को कम करने और खर्राटों को रोकने के लिए नियमित रूप से इस उपाय का प्रयोग करें। नंबर 3 है, खर्राटों के लिए छोटी इलायची है फायदेमंद। इलायची सर्दी खांसी की दवा के रूप में काम करती है, यानी यह सांस नली खोलने का काम करती है। इसमें सांस लेने की प्रक्रिया सुगम होती है। रात को सोने से पहले इलायची के कुछ दानों को गुनगुने पानी के साथ मिलाकर पीने से समस्या से राहत मिलती है। सोने से पहले इस उपाय को कम से कम 30 मिनट पहले करें। नंबर 4 है, लहसुन भी खर्राटों का इलाज। लहसुन नासिका मार्ग में बलगम के निर्माण और श्वसन प्रणाली में सूजन को कम करने में मदद करता है। अगर आप साइनस रुकावट के कारण खर्राटे लेते हैं तो लहसुन आपको राहत प्रदान करता है। लहसुन में हीलिंग गुण होते हैं जो ग्लूकोज को साफ करने के साथ ही श्वसन तंत्र को भी बेहतर बनाते हैं। अच्छी और चैन की नींद के लिए लहसुन का इस्तेमाल बहुत ही फायदेमंद है। 1 या 2 लहसुन की कली को पानी के साथ लें। इस उपयोग को सोने से पहले करने से आप खर्राटों से राहत पा चैन की नींद ले सकते हैं। नंबर 5, हल्दी का इस्तेमाल। हल्दी में एंटीसेप्टिक और एंटीबायोटिक गुणों के कारण इसके इस्तेमाल से नाक का रास्ता साफ हो जाता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। रात को सोने से पहले हल्दी का दूध पीने से खर्राटों की समस्या से बचा जा सकता है। दोस्तों, इन्हीं सब घरेलू उपायों से आप अपने खर्राटों की समस्या को दूर कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आप तक नई वीडियो पहुंचाती रहूं, इसके लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।